तीसरा इसके बाद आ जाता है कि आप अपने बच्चे को सूप दें या यखनी का इस्तेमाल करवाएँ। देखिए सूप और यखनी जो होती हैं, एक तो वो एनर्जी की सोर्स होती हैं, जो बच्चे को उस वक़्त रिक्वायर्ड होती है इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए। नंबर 3 पे आपको अपने बच्चे को जो सूप और यखनी होती है, वो आपके बच्चे को जो गला होता है और चेस्ट होती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो आप अपने बच्चे को वो इस्तेमाल करवा सकते हैं। चौथी टिप इसके अंदर होती है एक्सेसिव फ्लूइड इनटेक। आप अपने बच्चे को जितना हो सके पानी का इस्तेमाल करवाएँ। आप अपने बच्चे को जूसेस दे सकते हैं, ओआरएस दे सकते हैं, फ्लूइड इनटेक आप अगर वो बच्चा फीड पर है, तो उसे एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड दें और अगर वो बच्चे की उम्र 6 माह से ज़्यादा है, तो उसको खिलाएँ भी और साथ पानी का इस्तेमाल भी ज़्यादा करवाएँ। क्योंकि जितनी ज़्यादा हाइड्रेशन मेंटेन करेगा आपका बच्चा, उतनी ज़्यादा उसमें इम्यूनिटी होगी कि वो किसी भी किस्म के इन्फेक्शन के साथ निपट सके और वो उस इन्फेक्शन को ओवरकम कर सके।